हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। आज का सुबह मैं आपको बताऊंगा कैसे एक रेडीमेड तैयार किया जा सकता है। देखिए, ये सॉसपैन में मैंने 3 कप, देखिए ये कप है, इसी कप में 3 कप मैंने डाला है और थोड़ा खोल रहा है। तो इसका हम रेडीमेड बनाएंगे। तो सर्दी, खांसी, जुखाम, जिसको ठंड लग गया है तो उसको किस तरह से आप वो ठीक कर सकते हैं। तो चलिए, ज़्यादा समय ना लेंगे, हम आपको बताएंगे। देखिए, सबसे पहले मैंने इलायची लिया है, इलायची 2 पीस है। फिर लौंग लिया है 4-5 गो। फिर एक गुड़ है, देखिए ये गुड़ लिया। फिर अजवाइन है, देख सकते हैं ये अजवाइन है। ये चायपत्ती है और एक काली मिर्च है। इसको हम मिलाकर मिक्स करेंगे और हम एक रेडीमेड तैयार करेंगे, जिससे क्या होगा, सर्दी, खांसी, जुखाम होगा। यदि आपका घर में जो छोटा बच्चा है या 6 महीना से लेकर 8 महीना का बच्चे को भी, बड़े लोग भी इसे आप यूज़ कर सकते हैं। चलिए, मैं बनाना तैयार करता हूँ। पानी खोल रहा है। ये गुड़ है, देखिए गुड़ को मैं डाल दे रहा हूँ। इलायची को डाल दिया, लौंग को डाल रहा हूँ मैं। देखिए, ये गोलकी पाउडर है। अगर आपके पास गोटा गोलकी है तो उसको भी आप लगा सकते हैं। उसके बाद मैं अजवाइन को डाल रहा हूँ। देखिए, इस तरह से थोड़ा सा पीस लीजिएगा, डालिएगा। इसमें और एक चीज़ ऐड करना बाकी रह गया है, वो है चायपत्ती। देखिए, ये चायपत्ती है, इसको भी मैं डाल दे रहा हूँ। अब इसको हम थोड़ा खोलने देंगे। उसके बाद ये पूरी तरह से बनकर तैयार हो जाएगा रेडीमेड। इसको आप क्या है, इस्तेमाल कर सकते हैं अपने खांसी, जुखाम, ठंडे बीमारी के लिए, है ना। चलिए, थोड़ा वेट करते हैं। देखिए, इस तरह से खौलाने दीजिएगा थोड़ा, है ना, ताकि जितना जीरा हो गया, जितना लौंग हो गया, अजवाइन हो गया, इलायची हो गया और काली मिर्च पूरी तरह से क्या, वो पानी में पूरा घुल जाना चाहिए, मिल जाना चाहिए, ठीक ना। ये बन के तैयार हो गया है। चलिए, अब हम इसको कप में डालते हैं। सबसे पहले आपको इसको छकना होगा, छकनी से इसको छकना होगा। जो मटेरियल डाले तो वो छक जाएगा, है ना।
इस तरह से आप इसे डाल सकते हैं कप में और अपने बच्चों को जिसको सर्दी जुकाम ठंड लग गया उसको आप दे सकते हैं। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कमेंट्स ज़रूर कीजिए और इसी तरह और नए नए वीडियो के साथ हम लोग मिलते रहेंगे। आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच माय वाचिंग माय वीडियो।